लॉ ऑफ नेचर के 3 नियम है कि जो भी आपको मिले उसे पचाना सीखो, क्योंकि खाना ना पचे तो बीमारी बढ़ती है, पैसा ना पचे दिखावा बढ़ता है, बात ना पचे चुगली बढ़ती है, प्रशंसा ना पचने पर घमंड बढ़ता है, निंदा ना पचने पर दुश्मनी बढ़ती है, दुख ना पचने पर निराशा बढ़ती है। कि अगर फर्टाइल से फर्टाइल खेत में आप बीज न डालो तो कुछ सालों में बल्कि कुछ महीनों में वहाँ घास फूस उगाएगी। तो अपने दिमाग में इतने पॉजिटिव थॉट अफर्मेशन भरो कि नेगेटिव के लिए जगह ही ना बचे। जो आपके पास होगा आप वही बांटोगे। अगर आपका दोस्त बहुत सैड है तो वो हमेशा सैड ही बातें करेगा, अगर वो बहुत हैप्पी है तो बहुत मजेदार जिंदा दिली की बातें करेगा। तो जो इमोशंस आपके अंदर आप जीते हो वही इमोशन बाहर बांटो।